प्रभु के गले पड़ जाओ, तुम्हें तो उद्धार करना ही पड़ेगा। हमारा आपका रिश्ता पक्का। अगर हम पापी हैं तो आप पतित पावन हो, हम दीन हैं तो आप दीनानाथ हो, हम भिखारी हैं तो आप सबसे बड़े दाता हो, हम अनाथ हैं तो आप अनाथों के नाथ हो। कोई भी संबंध मानो सरकार, हमारा आपका तो है ही है। हम भजन करके प्रियालाल के थोड़ी हैं, हम प्रियालाल के हैं इसलिए भजन करते हैं। अब भजन अगर नहीं भी हो रहा तो भी प्रियालाल के हैं, इसमें कोई संशय है क्या? तो अगर हम प्रियालाल के हैं तो हमें प्रियालाल मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? पक्का मिलेंगे।